तो हेलो गाइस, कैसे हो आप? सभी अच्छे होंगे। तो आज हम देखेंगे कि ये दूध मुर्गा पीता है या नहीं। चलो देखते हैं। तो हम ये दूध लेके जाते हैं उसके पास। फिर अब उसके बॉक्स के पास आ चुके हैं, हम देखते हैं क्या करना है। ये तो जागा है, चलो इसको निकालते हैं बाहर। यार ये तो नहीं पीता है। तो आपका मुर्गा पीता है दूध? कमेंट करो। और ऐसी वीडियो देखने के लिए फॉलो कर लो यार भाई को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।